दोस्तों आज हमारे पास एक 1000 वाट का एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है और ये पूरी तरह से फुल शॉट है और धुआं भी निकल रहा है। कस्टमर का कहना है कि इसमें से धुआं निकल रहा है। तो आज देखेंगे दोस्तों कि ये शॉर्ट है किस वजह से। देखिए, सबसे पहले इसका कंपनी मैं दिखा देना चाहता हूँ आपको। एन प्रो के नाम से ये कंपनी है, 1000 वाट की एम्पलीफायर है। ठीक है, इसमें जो समस्या आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे इसका प्लग है और इसको लगाता हूँ मैं अपने एक्सटेंशन बोर्ड में। ये देखिए, तो जैसे ही लगाता हूँ यहाँ से देखिए एकदम पूरा फुल लाइट जल रहा है। 100 वाट का बल्ब पूरा फुल ग्लो कर रहा है दोस्तों। मतलब हमारा मशीन एम्पलीफायर जो है ना, पूरी तरह से शॉर्ट है। अब शॉर्ट का रीजन बहुत सा हो सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं कि ट्रांजिस्टर ही ख़राब है। शॉर्ट का रीजन दोस्तों, यहाँ पे रिले लगा हुआ है, रिले ख़राब हो सकता है, ड्राइवर बोर्ड हमारा ख़राब हो सकता है, ट्रांजिस्टर ख़राब हो सकते हैं, ब्रिज रेक्टिफायर ख़राब हो सकता है। कभी कभी एक एक ऐसा केस भी आ जाता है जिसमें कैपेसिटर भी हमारा शॉर्ट निकल जाता है। तो ऐसा होता है दोस्तों कि बहुत सा चीज़, मतलब एक ही प्रॉब्लम का कई तरह का बीमारी बन जाता है इसमें दोस्तों, एम्पलीफायर के अंदर। तो आज आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ एम्पलीफायर रिपेयर करने का कि अगर आप नए मैकेनिक भी हो ना, तो भी इस एम्पलीफायर को बहुत ही आसानी से, किसी भी कितना भी वाट का आपके पास एम्पलीफायर आ जाए रिपेयर करने होने, उसको बहुत ही आसानी से रिपेयर कर लोगे दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देना चाहता हूँ दोस्तों कि इस एम्पलीफायर पे ना, जहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, वहाँ पे दो सप्लाई की वायर होती है। ठीक है, जितना भी जीरो, मतलब 60 0 60 का ट्रांसफार्मर होगा तो 60 0 60 यहाँ पे सप्लाई मिलेगा यहाँ पे। तो इस जगह पे एक सप्लाई लगा हुआ है, एक सप्लाई का वायर इस जगह पे लगा हुआ है। तो सबसे पहला काम, अगर शॉर्टिंग कंडीशन में आता है आपको और आपको ये कंफर्म करना है कि क्या चीज़ हमारा शॉर्ट है, तो हो सकता है ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो सकता है, या फिर यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर भी शॉर्ट हो सकता है। ठीक है, तो शॉर्टिंग किस सेक्शन में है ये पता करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, ये सप्लाई वाले जो दोनों वायर है ना, इन दोनों वायर को हटा के देख लीजिए। अगर ये दोनों वायर को हटाने से अगर शॉर्टिंग चली जाती है, तो ये कंफर्म हो जाना होगा कि शॉर्टिंग जो है ना कहीं हमारे ट्रांजिस्टर में है और ट्रांजिस्टर ख़राब है दोस्तों। ठीक है, तो सबसे पहले चलिए इन दोनों वायर को मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। और आज थोड़ा सा वीडियो शूट करने में दिक्कत हो रहा है दोस्तों, क्योंकि हमारे पास कोई आदमी नहीं है। और स्टैंड पे सेट करता हूँ कैमरे को, देखता हूँ कि कितना तक आपको दिखा सकता हूँ। तो सप्लाई की वो दोनों वायर जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया, तो यहाँ पे थोड़ा सा पेस्ट लगा देता हूँ ताकि हमारा शोल्डर जो है अच्छी तरह से काम कर जाए। तो ये देखिए, सबसे पहले ये सप्लाई वाले वायर को हटा दिया मैंने और ये सप्लाई वाले वायर को हटा देता हूँ। और अब इसमें एक बार सप्लाई देता हूँ। और याद रखिए कि ये सप्लाई आपको कुछ सेकंड के लिए देना है। अगर ज़्यादा देर आप दोगे तो यहाँ पे जो ड्राइवर बोर्ड लगा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे ये ड्राइवर बोर्ड में कुछ प्रॉब्लम आ सकता है दोस्तों। तो चलिए अब यहाँ पे प्लग को लगाता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ कि अब जो शॉर्टिंग है वहाँ पे थी, वो शॉर्टिंग अभी भी है। तो ये रहा प्लग और इसको लगाता हूँ अपने एक्सटेंशन बोर्ड में। तो ये देखिए, जैसे ही लगाया मैंने, वहाँ पे बल्ब सीरीज हो गया और यहाँ पे पावर भी ओके हो गया, रिले भी आवाज़ कर गया दोस्तों। इससे ये पता चलता है, ये देखिए फैन भी स्टार्ट है दोस्तों। इससे ये पता चलता है कि हमारा जो शॉर्टिंग है ना कहीं ये ट्रांजिस्टर वाला सेक्शन में ही है। इस तरफ का ब्रिज रेक्टिफायर हमारा ओके है, ये ठीक ठाक है। फिल्टर के लिए जो कैपेसिटर लगाया हुआ है, ये फिल्टर ठीक है, ब्रिज रेक्टिफायर ठीक है, ड्राइवर बोर्ड ठीक है, रिले ठीक है। लेकिन जो प्रॉब्लम है ना, वो हमारे ट्रांजिस्टर वाले सेक्शन में है। तो अभी क्या करना पड़ेगा, अब इसको मतलब ये फॉल्ट निकालने के लिए कौन सा ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट है, ये तरीका क्या होगा। चलिए मोबाइल को अपने लगा लिया और आपको दिखाता हूँ। इसके लिए अब चाहिए मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर को मैं बजर रेंज पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी सिलेक्ट कर लिया मैंने। और यहाँ पे देखिए बीप की साउंड आ रही होगी आपको दोस्तों। और ये जो डायोड लगा हुआ है ना, ये देखिए, इसको मैं सबसे पहले ये सप्लाई वाले वायर को हटा देता हूँ यहाँ से दोस्तों। और ये जो डायोड लगा हुआ है, इस पे शॉर्टिंग देखना है कि किस साइड में शॉर्ट है हमारा। ये देखिए, यहाँ पे फुल शॉर्ट दिखा रहा है। प्रोब को उल्टा करके लगाता हूँ एक बार, ये पूरी तरह से फुल शॉर्ट, ये सेक्शन में शॉर्टिंग दिखा रहा है दोस्तों। अब दूसरे पे देखता हूँ, दूसरे पे भी है क्या। ये देखिए, दूसरा सेक्शन भी पूरा फुल शॉर्ट दिखा रहा है। मतलब दोनों साइड में ना कहीं कोई ना कोई ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। तो अब ये क्लियर करने के लिए कि कौन सा हमारा ट्रांजिस्टर शॉर्ट है, उसके लिए ये जितना भी सप्लाई, मतलब ये जो रेजिस्टेंस हमारा लगा हुआ है ना,
ये दोनों हर एक इस पे ट्रांजिस्टर पे 2 रजिस्टर लगाया हुआ है यहाँ पे। ये सारे रजिस्टर को निकाल देना होगा दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद बारी बारी से ये ट्रांजिस्टर को चेक करना होगा मल्टीमीटर की मदद से कि हमारा ट्रांजिस्टर आखिर कौन सा शॉर्ट है। तो चलिए ये सबको पहले ओपन कर लेता हूँ मैं यहाँ से। ये देखिए इस तरीके से सबको ओपन करते हुए जाना होगा, सिर्फ एक लेग उठाना होगा इसका। ये देखिए दोस्तों, और अब मल्टीमीटर से हर एक ट्रांजिस्टर को चेक करके देखता हूँ कि कौन सा शॉर्ट है। तो ये देखिए अगर जो शॉर्ट रहेगा हमारा ट्रांजिस्टर ना, तो यहाँ पे कंटिन्यूटी इस तरह से बीप साउंड आना चाहिए मल्टीमीटर में। वो अगर बीच में कोई सा भी एक प्रोब को रख दीजिए और दोनों साइड से इसको चेक करिए। जो ख़राब रहेगा ना तो वो बीप साउंड आएगा, या फिर कभी कभार जैसे इस साइड यहाँ पे वैल्यू दिया तो इस तरफ अगर उल्टा करके प्रोब को भी लगाऊंगा ना तो भी यहाँ पे रीडिंग आएगा, अगर हाफ शॉर्ट भी रहेगा ट्रांजिस्टर तो इसी तरीके से मैं टेस्ट करते हुए चलता हूँ इसको। देखिए एक साइड से रीडिंग आएगा, दूसरे साइड से कोई रीडिंग नहीं। ये वाला ओके हमारा। देखिए ये भी ओके है, ये भी ओके है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये वाला ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट है। ये देखिए जैसा मैंने बताया आपको कि अगर शॉर्ट रहेगा तो वहाँ पे फुल बिप साउंड आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए तीनों टर्मिनल पे इसका हर एक पे फुल शॉर्ट दिखा रहा है। मैं तीनों पे देख रहा हूँ बारी बारी से, तीनों फुल शॉर्ट दिखा रहा है यहाँ पे देखिए। ये देखिए, तो ये कंफर्म हो गया हूँ मैं कि ये वाला ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट है। तो यहाँ पे मार्किंग कर लेता हूँ। ये रहा हमारे पास एक मार्कर है और ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट दिखा रहा है। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से मार्किंग कर लेता हूँ ताकि भूलूँ नहीं। तो अब क्या करता हूँ मैं कि ये जितना भी और भी मतलब जितना, ये तो कंफर्म हो गया हूँ कि ये वाला ट्रांजिस्टर ख़राब है हम पे। ये दोनों का जो मैंने इसका जो दोनों रजिस्टर को ओपन किया था मैंने, ये सिर्फ इसको छोड़ के बाकी जितना भी रजिस्टेंस को ओपन किया सभी को लगा देता हूँ यहाँ पे दोस्तों। रजिस्टेंस को यहाँ पे जितना भी मैंने रिमूव किया था वो सभी को फिर से सोल्डिंग कर दिया है मैंने। और अब देखता हूँ ये जो डायोड पे पहले शॉर्टिंग दिखा रही थी, अब ये शॉर्टिंग है क्या। ये देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग जो बीप साउंड आ रही थी यहाँ पर से वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हो, देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं। लेकिन दूसरे साइड पे अभी भी शॉर्टिंग बनी हुई है, जिस तरह से थी पहले वही शॉर्टिंग अभी भी है यहाँ पे पहले से। ये देखिए, तो अब इसको भी वही सेम प्रोसेस होगा कि जैसे इस तरफ का एक चैनल का मैंने सारे रेजिस्टेंस के लेग को, एक साइड के लेग को रिमूव कर दिया था, उसी तरीके से इसको भी रिमूव करके एक साइड को, उसके बाद ट्रांजिस्टर आपको चेक करके दिखाता हूँ कौन सा शॉर्ट है इसमें। चलिए, तो सारे रेजिस्टेंस के एक एक लेग को रिमूव कर दिया है मैंने। और ठीक उसी तरीके से अब ये वाले सारे ट्रांजिस्टर को चेक करना होगा कि ये देखिए एक साइड से कोई वैल्यू देगा और दूसरे साइड से कोई वैल्यू नहीं आना चाहिए। ये देखिए, ठीक है। सभी को एक एक 1 बाय 1 चेक करके चलता हूँ मैं। ठीक है दोस्तों, ये वाला भी ठीक है, ये भी ठीक है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये वाला ट्रांजिस्टर इसमें शॉर्ट दिखा रहा है। आपको बीप साउंड आ रहा होगा, ये वाला ट्रांजिस्टर इसमें शॉर्ट है। अभी आगे देखता हूँ और भी कोई है क्या। ये वाला ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी, मतलब ये वाला इस चैनल का ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। ठीक है, तो इस पे भी ठीक उसी तरीके से मार्किंग कर लेता हूँ ताकि मैं भूल नहीं जाऊँ। ये देखिए दोस्तों, ठीक है। अब जितना भी मतलब ये सारे रजिस्टर्स का मुंह जो मैंने रिमूव किया, ये सभी को फिर से अपनी जगह पे सोल्ड कर देता हूँ। सारे रजिस्टर के मुंह को जो लेग को जो मैंने रिमूव किया था वो सारे को वहीं पे फिर से सोल्ड कर दिया। और अब ये वाले डायोड पे फिर से देखता हूँ शॉर्टिंग कहीं इस पे दोबारा तो नहीं। तो आप देख सकते हो जो बीप साउंड डायोड पे दिखा रहा था, मतलब ये चली गई है। अब क्या करता हूँ मैं, ये तो कंफर्म हो गया, मैं देख भी लिया कि इसमें कोई शॉर्टिंग नहीं है। तो अब जो सप्लाई वाली वायर को मैंने यहाँ से हटाया था, इसको यहीं पे सोल्डिंग कर देता हूँ, दोनों वायर को, एक ये वाला और एक ये वाला। ये दोस्तों यहाँ पे दोनों सप्लाई की वायर भी मैंने जोड़ दिया है। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की। तो अब देखता हूँ कि इसमें कोई कहीं शॉर्टिंग तो नहीं है। तो ये वाले प्लग को मैं अपने एक्सटेंशन बोर्ड में लगा देता हूँ। देखिए फुल ग्लो करके उसके बाद ये सीरीज हो गया। सीरीज होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो पावर सप्लाई पूरी तरह से ऑन है। यहाँ पे देखिए पावर इंडिकेटर ऑन है दोस्तों, और यहाँ पे फैन भी स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो ये पूरी तरह से ओके हो गया। अब इसका लेवल मैं आपको उठा के दिखा देता हूँ दोस्तों, ताकि आपको यकीन हो जाए
कि ये जो है हमारा पूरी तरह से अच्छा हो गया है और काम कर रहा है। तो चलिए यहाँ पे इसके ऑक्स में एक कोड को लगाया मैंने दोस्तों, और इसको टच करने पे यहाँ पे लेवल उठना चाहिए। तो देखता हूँ लेवल उठ रहा है क्या। तो ये देखिए, मतलब ये ओके है। अब चलिए उसको वो तो अभी सीरीज में है ना, अब इसको मैन में लगा के देखता हूँ दोस्तों। ये देखिए दे दिया, ठीक है। और अब इसको टच करता हूँ, ये देखिए बिल्कुल प्रॉपर ये काम कर रहा है। अब आप ये बोलते होंगे कि वो दोनों ट्रांजिस्टर तो अभी बाईपास हो गया है दोस्तों। तो ये बाईपास है, इसको मैं बाद में रिप्लेस कर दूंगा, क्योंकि अब कुछ काम नहीं बचा हुआ है इसमें दोस्तों। सिर्फ ये ट्रांजिस्टर को एक यहाँ पे मार्किंग किया है मैंने, ये देखिए, और दूसरा मार्किंग यहाँ पे किया है। ये दोनों ट्रांजिस्टर को सिर्फ निकालना है और उसको लगाना है। तो ये देखिए हमारे पास 280 का ट्रांजिस्टर भी मौजूद है दोस्तों। ये खोल के लगाने का वीडियो आपको दिखा के कोई फ़ायदा नहीं। मसला जो था वो आपको दिखा दिया मैंने, और फॉल्ट को क्लियर करके भी दिखाया। अगर आप चाहते हो, अगर आपके पास ट्रांजिस्टर नहीं है तो ये दोनों को ऐसे ही रहने दो, और इसको बेफिक्र होकर आप अपना स्पीकर जोड़ के बजा सकते हो दोस्तों, कहीं किसी तरह का दिक्कत नहीं। लेकिन ज़्यादा समय तक आपको नहीं बजाना बिना ट्रांजिस्टर डाले। तो चलिए, उम्मीद है कि ये वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर लीजिए, ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।